गाड़ी अभी खुल चुकी है, इसमें चाइनीज पॉकेट डाल रहे हैं। सर्विस वाले बहुत स्लो थे यार, दिमाग खराब हो गया, झगड़ा हो गया, पता नहीं क्या कर रहे हैं वहाँ पर। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आप देख रहे थे संतोष ब्लॉग। तो टुडे आई एम हियर एट माय विलेज खेत। तो मैं अपने खेत में आया था यार, सरसों की खेती है, इसमें खाद भी डाल दी गया और रहर है पीछे। बस घूमने टहलने ऐसे चले आए थे। बस अगर खेती वेती देखते रहोगे तो ठीक रहेगा ना, उससे क्या होता है नॉलेज मिलता है और देखने को मिलता है क्या प्रॉब्लम है खेतों में क्या नहीं है। इसकी वजह से हम चले आते हैं 2 दिन 3 दिन 4 दिन में एक बार। अभी क्या बोल रहे हैं, गेहूं बोया जा रहा है तो कल उसमें आज छीटना है आई थिंक सो। तो अभी खाद भी ला के रख दिया हमने, तो खाद के साथ छीटा जाएगा वो, जिससे जल्दी जल्दी ग्रो हो जाए। तो मैं गया था बदलापुर, तब तक आप मोटो ब्लॉगिंग देख लीजिए, फिर उसके बाद मैं आपसे फिर मिलता हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आप। सो हे गाइस, उसके बाद मैं बदलापुर से आया, फिर अभी थोड़े बहुत और काम थे उसको खत्म किया, फिर अभी आ गया हूँ खेत को देखने, क्योंकि ट्रैक्टर से आया था जुताई करके चले गए थे। तो हमने सोचा आके देख लेते क्या हुआ क्या नहीं। तो ये रहा अपना खेत कुछ इस तरह से, सबका गेहूँ बो दिया गया है, अपना ही रह गया था, ये रह गया। और चलो मैं आपको दूसरा वाला खेत दिखाता हूँ अपना। और आज हम साइकिल से आए हैं, जूता उता डाल के एकदम बढ़िया। अरे राम, हाँ चलो। तो ऐसा है कुछ, सनसेट हो गया है पीछे। यार प्यास लग, सनसेट हो गया है और चांद भी निकल के आया। आई शो यू। तो ये रहा अपना खेत, ये वाला खेत एक है, ये रहा, और एक वो वाला रहा बीच वाला, ये आग राख के बगल में जो है वो रहा। और आपको मैं सन दिखाता हूँ, मून, ये रहा मून। तो गांव का मून बहुत जल्दी आ गया है। और वो वाला जो बछड़ा देख रहे हैं आप, वो पूरे सारे खेती को ख़राब कर रहा है दोनों। बिकॉज़ अब देखो, ये सरसों की खेती है, ये बीच वाला खेत अपना है, यहाँ से वहाँ तक लास्ट तक, और एक ये वाला है। अब वो वाला बछड़ा सब कुछ खा के नष्ट कर रहा है। सो अब उसको देखना पड़ेगा बार बार आ जाके। तो हम चलते हैं घर और फिर मिलते हैं आपसे घर पहुंच के, क्योंकि साइकिल चलाते हुए मज़ा नहीं आता ब्लॉगिंग करने में, लेकिन क्या कर सकते हैं, करना पड़ेगा। तो आराम से। तो बाइक से जा रहे हैं, देख रहे थे मुझे क्या कर रहा हूँ। तो कुछ इस तरह का है सिस्टम। कल सुबह आपका छीटूँगा वो क्या गेहूँ और खाद, तो आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो तब तक आप बने रहें, मिलते हैं कल आपसे। चलता हूँ घर, अभी वॉलीबॉल नहीं हुआ 2 दिन से, बिकॉज ऑफ सारे लड़के व्यस्त हैं अपने कामों में, और सब लोग आज गए थे मार्केट, कोई था भी नहीं, इस वजह से हुआ नहीं। हमारे यहाँ का रास्ता बहुत ही गंदा है। तो चलते हैं घर और घर पहुँच के मिलते हैं आपसे। तो हे गाइस, अभी का माहौल कुछ इस तरह का है कि अभी 11:30 बज गए हैं। बस मैं जा रहा हूँ नहाने, और वो लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं वहाँ पे। मैं जा रहा हूँ जो बदलापुर, थोड़ा काम है, तो रोज़ क्या लगा यार। और मुझे बाइक सर्विस करवानी है, तो आप तो बाइक भी सर्विस कराएंगे। और वो लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं वहाँ पर। अंकाज पता नहीं क्या कर रहे हैं वो लोग वहाँ पे। और सरसों के खेत पूरे, और बस सारे बच्चे इधर घूम रहे हैं, और वहाँ खेत में ट्रैक्टर भी चल रहा है। तो चलता हूँ मैं, नहा लेता हूँ, फिर उसके बाद मिलता हूँ आपसे। एक अजन को और देखो, ये कहाँ जाके बैठे हैं, इनको और कहीं जगह ही नहीं मिली है, ये सीधा छत पे ही जाके बैठ गए हैं। तो कुछ इस तरह का माहौल है इन लोगों का, अलग ही अलग सब अंदाज में चल रहे हैं। आज वॉलीबॉल भी नहीं हो रहा है, और चलते नहाते वहाते हैं।
खुल चुकी है, इसमें चाइनीज पॉकेट डल रहा है। काफ़ी लेट हो गया यार गाड़ी, 1 घंटे से ज़्यादा खड़े होने के बाद अभी खुल चुकी है। इसका इस पॉकेट चेंज कराना, ब्रेकिंग का सही कर रहे हैं। चलो करवा लेता हूँ, फिर मिलता हूँ आपसे। तो भाई लोग अभी गाड़ी सर्विस करा के हो गया, बस ज़्यादा हम 30 हुए और शाम से बच गया, इससे अंधेरा हो गया। गाड़ी सर्विस कराने में आज तक नहीं हो गया, इतना स्लो सर्विस करेंगे, करवाते करवाते शाम हो गई। अब बस यहाँ से निकलते हैं घर के लिए और चलते हैं घर, और घर पहुँच के फिर आपसे मिलते हैं। जैसा रहेगा आपको बताएं। सर्विस वाले बहुत स्लो थे यार, दिमाग खराब हो गया, झगड़ा हो गया। तो चलते हैं घर और गाइस, आशा करता हूँ कि ये 3-4 दिनों का ब्लॉग आपको देखने में अच्छा लगा होगा। शॉर्ट एंड सिंपल, ज़्यादा कुछ था नहीं। अभी बस मतलब उसे पहुँच गया हूँ घर आके, और फ्रेश हुआ, उसके बाद बैठा था, मतलब वीडियो इन कर लेते हैं। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो देखने में अच्छा लगा होगा। बाकी सब ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है, मौसम अंधेरा है, कौड़ा बार के सब बैठे हैं, मतलब अलाव। और ठीक है, गाड़ी भी सर्विस हो गई यार, बहुत किचाइन हुआ वहाँ पे, यही समझ लो कि प्रॉब्लम पे प्रॉब्लम। और इसका चेंज पॉकेट भी ख़त्म था, वो भी डरा है। और शाम हो गया था, लेबर कोई था नहीं, सब चले गए थे कराते कराते 6 बज गए। सो चलो ठीक है, सब अच्छे से हो गया। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं @tony.star005। और मिलते हैं फिर ऐसे किसी वीडियो में, तब तक लिस्ट डिपॉजिट स्टे हैप्पी, सब्सक्राइब ज़रूर करें।